एक्सक्यूज मी, यहाँ पे आसपास कोई ऑटो मिलेगा क्या? मुझे हॉस्पिटल जाना है किडनी चोरी करने। अच्छा, इतनी ज्यादा इमरजेंसी है तो आप फिर एक काम करो, मेरी साइकिल से ले चली जाओ। एक मिनट, वो किडनी चुराने जा रही है, ये तो मैंने अनर्थ कर दिया। रुको, कोई अनर्थ नहीं हुआ है यार, हॉस्पिटल बंद है, सबकी किडनी सेव है। अबे ओए, बंद हॉस्पिटल का एड्रेस देता है? मैं तो चुड़ैल हूँ, अब मैं तुझे मार डालूंगी। तू मुझे नहीं मार सकती क्योंकि मैं पहले ही मर चुका हूँ, वो देख मेरी लाश। क्या? तो दोस्तों, मरे हुए लोग कभी मरते नहीं।